अस्सलामुअलैकुम प्यारे सिस्टर्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मारिया बी एम्ब्रॉयडर्ड ईद कलेक्शन। जो शिफॉन कलेक्शन आया था उसका खूबसूरत सा डिज़ाइन नंबर 4। और ये सूट जो है बिल्कुल इसी तरीके से सिला हुआ है जिस तरीके से इस मॉडल ने पहना हुआ है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो इसकी शर्ट है, इसके अंदर बड़ी खूबसूरती के साथ सिल्वर कलर की थ्रेड जो जरी होती है उसका काम हुआ है। वाइट कलर का थ्रेड इस्तेमाल हुआ है, शिफॉनी लेस लगाई हुई है यहाँ पे हर एक पैनल को जोड़ने के लिए। और इसके अलावा इसके अंदर ही खूबसूरती के साथ सीक्वेंस लगाए हुए हैं। आती है इसके खूबसूरत से शिफॉन के दुपट्टे की। जैसे कि आप लोगों को दिख रहा है कि ऊपर से बिल्कुल छोटी छोटी बूटियां लगी हुई हैं और डाउन साइड पे आने के बाद यहाँ पे जो ऑर्गेन्जा का पैच बिल्कुल अलग से दिया हुआ था उसको खूबसूरती के साथ जो है वो एप्लाई करके और दामन पे खूबसूरत सी लेस जो है वो चारों साइड पे लगा करके जो है यहाँ पे मोती वोती लगाए गए हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, जी हाँ, यहाँ पे जो इस सूट की जो साइड कलियाँ थी ये देखिए खूबसूरती के साथ जो है खूबसूरत सी शिफॉनी लेस लगा करके इसकी पूरी की पूरी फ्रॉक तैयार की हुई है। इसके अलावा जो इसकी स्लीव्स हैं वो है यहाँ पे प्योर शिफॉन की स्लीव्स हैं खूबसूरत सी कलर वाइज में। और डाउन साइड के अंदर जो है वो शिफॉनी की लेस और 3D फ्लावर्स लगा करके और बीड्स लगा करके इसको कंप्लीट किया हुआ है। आप लोग देख सकते हैं जो इसका बैक पीस है, ओहो माशाल्लाह माशाल्लाह, इसका बैक पीस जो है वो बिल्कुल कलियों स्टाइल में बना हुआ है। और अच्छी खासी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि अच्छी खासी जो है इसके अंदर घेर भी डाली हुई है। और सिस्टर मैं आपको इस सूट की खूबसूरत सा जो दामन है वो मैं आपको दिखाती हूँ। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि दामन इसका काफ़ी अट्रैक्टिव है क्योंकि इसमें बीड्स भी लगे हुए हैं और टसल भी लगे हुए हैं और शिफॉनी की लेस भी लगी हुई है। यहाँ पे जो आखिर में जो इसका बॉटम है वो भी आप देखिए खूबसूरत सी शर्ट के साथ खूबसूरत सा जैकपॉट का बॉटम और साथ ही साथ में इसके अंदर भी जो है खूबसूरत सी बो लगाई हुई है और खूबसूरत सा यहाँ पे भी एक टसल टाइप दिया हुआ है ताकि खूबसूरत सी जो पटियाला शलवार जो खूबसूरत सी ट्यूलिप शलवार आ रही है
वो यहाँ पे और भी प्यारी लगे। तो सिस्टर ये थी वो कंप्लीट वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सूट अच्छा लगा होगा। अस्सलामु अलैकुम प्यारी सिस्टर्स, आज मैं आपके लेकर आई गुलाल लग्जरी ईद कलेक्शन का ये पर्शियन अफेयर है, D4 इसका नंबर है। और जिस तरीके से इस मॉडल ने पहना हुआ बिल्कुल उसी तरीके से जो है यहाँ पे हमारे टेलर ने इसको स्टिच करके दिया है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि ये नेट पे बेस ये सूट है, इसके नीचे लाइनिंग जो है वो शेफून की लगी हुई है और इसके अंदर जो है डायमंडे जो है इस तरह से स्प्रे करके इसका दुपट्टा बनाया गया है। तो यहाँ पर सिस्टर आप लोग दुपट्टा भी देख सकते हैं कि दुपट्टा जो है वो भी इसका नेट का है। खूबसूरत से इसमें डायमंडे लगे हुई हैं और इसमें गोल्डन जरी का इस्तेमाल करके जो है इसकी सारी एम्ब्रॉयडरी को कवर किया हुआ है। साथ ही साथ में यहाँ पर डाउन साइड पे पल्लू पे ये खूबसूरत से बीड्स लगा के इसको कंप्लीट किया हुआ है। तो यहाँ पर जो ट्राउज़र आपको दिख रहा है वो है डिजिटल सिल्क का प्रिंटेड ट्राउज़र है। जी हाँ, और बड़ी खूबसूरत तरीके से जो है इसका भी स्ट्रेट पैंट बनाया हुआ है। ठीक है, ऊपर करूँ ना तो अपना लाइक शेयर फलाना। तो सर यहाँ पे ये वीडियो जो है कंप्लीट होती है। उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छी लगी होगी और आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरा चैनल, क्योंकि बाकी आने वाले हैं और भी बहुत अच्छे अच्छे से।